खुद को खो दिया हमने किसी को पाने के लिए, जो अपना था ही नहीं उसे अपनाने के लिए। जख्म देते रहे वो हंसते हंसते, और हम सहते रहे सिर्फ उसे निभाने के लिए। कोई खुशियों की चाह में रोया, कोई गमों की पनाह में रोया। अजीब सिलसिला है ये जिंदगी का, कोई भरोसे के लिए रोया, कोई भरोसा करके रोया। मेरे दर्द को समझ सको तो साथ निभाना, वरना दूर रहना और बस मुस्कुराना। जिंदगी के हर मोड़ पर धोखा खाया है, अब किसी पर भरोसा करने से डर सा आया है। आंखों में नमी, दिल में तूफान रखते हैं, हर दर्द छुपाकर बड़ी मुस्कान रखते हैं। मत पूछिए हाल हमारी खामोशी का, हम तो तकलीफ में भी सब्र का ईमान रखते हैं।